So hey, what's up guys? Welcome back to another game 2 video. So guys, यहाँ भी गेम लोड होने वाला है. आपको लास्ट एपिसोड में पता ही होगा कि मेरे पास बहुत सारे पैसे हो गए थे उस गेम में. पर मैं उस गेम डिलीट हो गया था तो मैंने सोचा कि ये क्यों नहीं हो पा रहा है, तो मैंने सोचा. सो गाइस, आपको पिछली बार तो पता ही होगा कि मैंने बहुत सारे पैसे आ गए थे. और ना, मैं जब बाय करने वाला था ना, तो मैंने उसको गेम खेला और क्रीपर आने लग गए थे. माइनक्राफ्ट से आ गए. मेरा पोर्टल में ना बूम ब्लास्ट हो गया. मैं डिस्क्वालीफाई हो गया गेम. तो मैं आज ये वाला बनाने वाला हूँ. तो गाइस, अभी गेम स्टार्ट हो रहा है. मेरा ओए बाप रे बाप, कैसे जाते बाप रे बाप. ओ गेम स्टार्ट हो गया गाइस हमारा. मुझे लग रहा है कि नेटवर्क इशू होगा यहाँ पर. सो गाइस, इसलिए टाइम लगा रहा था ये गेम. आज ये गाइस एक छोटा सा वीडियो है आज का. फिर वो नेक्स्ट पार्ट भी बनाने वाला हूँ. बस अभी बैटरी लो हो गया. ओ बाप रे बाप, कितना मैं बची थी यार. अबे हो जाना, गेम स्टार्ट हो गया. ये पाइपलाइन का देख लो मैं कहाँ पर पहुँच गया. ये बहुत हार्ड डिफिकल्ट था और इससे भी ज्यादा डिफिकल्ट. Wait, what? ये लोग कौन सा 20 मिनट ऊपर है? ओ भाई साहब, ये लोग कौन सा हेलीकॉप्टर है? गाइस, वही वाला जिसमें हमें तीनों हेलीकॉप्टर मिला था. जो रॉकेट ये तो बनाए होंगे. ये नहीं खरीद सकता. पैसा ही नहीं है मेरे पास. What the? इनको तो मैं छोड़ूंगा नहीं. इनकी हिम्मत होगी ना. भाई सब जाएंगे तो भाई सब एक साथ गिरे. मैंने सबको सुन लिया. अभी तक बॉस ने कैसे सुन लिया. उनके कान बहुत काटते थे क्या. अबे भाई साहब, अबे भाई साहब, अबे भाई साहब, एक साथ गिरते जा रहे हो. मारो चुन के मारो. पहले ही मार देता हूँ. मैं पहले ही कह रहा हूँ गाइस, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो ताकि वो आधे से 2 सेंटीमीटर से लगे तो वो देखा भाई. आधे से 2 सेंटीमीटर से लगे तो वो प्लेन मैंने कभी नहीं देखा यार. भाई इसके लिए एक लाइक मिलता है प्लेन के लिए. ओ बाय तो डर गया था ना. बाप इसको सब लाइक तुम्हारी इसके लिए करते हैं.
गोल हो गया मेरा तो ही। गोल हो गया मेरा तो गाइस। क्या बोलूं गाइस, अभी 8 पास आ गया। फाइट करना है मुझे यार, फाइट करने भी दो कोई। 9/11 मुझे इसलिए लग रहा है कि ये डिफिकल्ट होगा, इसलिए मैंने When you pay your credit card bills on Cred, you earn Cred coins. Use them to claim cashback and rewards. अरे बहुत दुम उछल गया यार, दुम करके उछल गया। ये क्या ट्रैक्टर के ऊपर ये कहाँ से लग बंद करते time guys। देखो वैसे मेरा हूँ देखो काम चला मोबाइल को मारो। बस आपने तो सुना ही होगा ब्लडी मैन के बारे में, बहुत छोटा वो। बाप रे बाप, देख रहा है एक शॉट में फूट जाएगा ये तो। लगता है कि मैं बहुत खुश हूँ, मुझे लग रहा है कि मैं बहुत लकी हूँ। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपको, तो नेक्स्ट पार्ट में